हेलो एवरीवन। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जाऊंगा कि आपके स्कूटर में जो फ्रंट का वाइज़र रहता है, बेसिकली ज़्यादातर एक्टिवा 125 BS6 में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है। साउंड की दिक्कत बहुत ज़्यादा है, कभी पीछे से साउंड, कभी आगे से साउंड, कभी कहीं से साउंड। तो बेसिकली अपना जो ये मेन वाइज़र है, इसमें साउंड का इशू बहुत है। मतलब अगर हम रोड में गाड़ी को चला रहे हैं, स्पीड में चला रहे हैं या फिर नॉर्मल चला रहे हैं, तब तो आवाज़ नहीं आएगी, लेकिन अगर जहाँ भी ऊबड़ खाबड़ रोड आई तो ये बहुत ज़्यादा साउंड करने लग जाएगा। बेसिकली आप इसको अपने से ही बना सकते हैं, और अगर आप अपने से नहीं बनवाना चाहते हैं तो आप जब डीलर के पास जाएंगे, यानी कि अपनी गाड़ी को सर्विस करवाने जाएंगे, तो शोरूम में जहाँ पे आपकी गाड़ी सर्विस होगी, उन मैकेनिक से आप कहेंगे कि सबसे पहले आप उनसे बोलेंगे कि मेरे मीटर जो है वो बहुत ज़्यादा साउंड करता है। बेसिकली वो मीटर को पूरा यहाँ से ओपन करेंगे, ये जो उसको ये वाला बक्सा रहता है, ये वाला बक्सा, इसको निकाल देंगे बाहर। वो इसको निकालने के बाद करेंगे क्या, दरअसल यहाँ पास आपको मैं दिखाता हूँ एक सेकेंड। इस वाले एरिया में ये जो आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे ये वाला जो एरिया है, ये जो है आपस में टकराने लगता है। आपस में जब टकराता है तो साउंड क्रिएट होती है। तो साउंड जब क्रिएट होती है तो हमें लगता है मेरा मीटर बहुत हिल रहा है। और सेकंड चीज़ क्या रहती है, आपने अगर अपनी गाड़ी की उसमें जब आप इंडिकेटर चालू करें तो आपको जो वो टी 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 जैसा आपको मैं सुनाता हूँ, साउंड सुनाता हूँ इंडिकेटर की, इस टाइप की। अगर आपने इस टाइप का बज़र इंस्टॉल करवाया तो वो ज़रूर ध्यान में दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बज़र जो है वो लटकते रहता है। तो बज़र जो है आपका फिट बैठना चाहिए, मतलब कि वो डबल साइडेड टेप से आपका स्टिक रहना चाहिए। वो क्या कह रहे थे, कुछ लोग भूल जाते हैं वो उसको स्टिक करना। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि आपको जो डबल साइडेड टेप के साथ आपका जो बज़र है वो फिट बैठा हुआ हो। सेकेंड चीज़ आपको करना क्या है, उनसे आपको ये बोलना है कि दरअसल जब वो इस मीटर को उठाएंगे तो वो बताएंगे कि इसमें जो डबल साइडेड टेप रहता है, जो आपस में एक दूसरे के पार्ट्स को टच होने से बचाता है, वो टेप जो है आप उसको हटवा के इसमें आप फोम की पॉलीथीन, जो कि मतलब आवाज़ करने वाली, जिसमें कोई चीज़, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम लपटे हुए आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, वो वाले उसको आपको यहाँ पे इंस्टॉल मतलब खुशवा देना है। आपको अगर मैं दिखाऊं, तक आपको दिखेगा तो नहीं, एक सेकंड ट्राई करता हूँ दिखाने का। देखिए, आप ध्यान से देखेंगे, अगर ये दिख रहा है आपको वाइट वाइट, ये देखिए ये जो है, ये देखिए ये जो साइड में जा रही है। एक सेकंड और, थोड़ा सा और प्रॉपर आपको, एक सेकंड, ये देखिए तीन चीज़ आपको, एक तो ब्लैक वाला आगे वाला, एक तो मेरी चाबी, और एक सामने वाला डैशबोर्ड का ब्लैक। आपको बीच बीच में पॉलीथीन दिख रही है, तो इस टाइप की आपको पॉलीथीन इसमें लगवा देनी है, ठीक है ना। देखिए ये अपना एक हैक है। इसको लगवाने के बाद आप क्या करेंगे, तो आपके जो आपस में मेटल के पार्ट्स हैं ना, वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट मतलब सॉरी कोलाइड नहीं होंगे, मतलब उससे टकराएंगे नहीं। जब टकराएंगे नहीं तो आपकी जो है वो साउंड नहीं आएगी। तो वो आप एक काम करें, डबल साइडेड टेप भी वर्क करता है, लेकिन वो कुछ टाइम, क्योंकि वो डबल साइडेड टेप जो रहता है वो चिपक जाएगा आपस में, कुछ दबने के बाद वो ना मतलब अजीब सा चपटा जाता है वो। तो आप एक काम कीजिएगा, सिंपली आप इसमें अपने उस वाली पॉलीथीन को इंस्टॉल करवाइएगा, और एक इस तरफ, एक बीच में, और एक इस साइड। इंस्टॉल करवाने के बाद प्रॉपर्ली नट बोल्ट वगैरह कसवा के देख लीजिए, कहीं नट बोल्ट लूज़ ना हो, गिरा हुआ ना हो। प्रॉपर्ली आप कसवा के आपकी गाड़ी एकदम टिच है, और वाइज़र से आपकी आवाज़ आना प्रॉपर्ली बंद हो जाएगी। ये थी आज की वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लव यू ऑल गाइस।